विंटर्स आ गए हैं और बिजी मॉम्स के लिए सबसे मुश्किल होता है बच्चों की कोल्ड और कफ को संभालना। घर, स्कूल, काम सब मैनेज करना होता है, पर बच्चों को आराम चाहिए, तुरंत, नेचुरली, सॉफ्टली। यहीं पर दादी नानी के ये सिंपल ऑयल्स आज भी सबसे ज़्यादा काम आते हैं। कुछ मिनट्स की हल्की सी मालिश से बच्चों की बॉडी वार्म फील करती है, उनका कंजेशन धीरे धीरे कम होता है और रात को वो थोड़ा बेटर नींद ले पाते हैं। नो बिग प्रोसेस, नो कॉम्प्लिकेटेड स्टेप्स, बस रोज की थोड़ी सी केयर जो बिजी रूटीन में इजीली फिट हो जाती है।